हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप सब देख रहे हैं, हुंडई की एक्सेंट कार है। इस कार को दूसरी कार ने पीछे से टक्कर मारा है। गाड़ी की कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है। दोनों लाइटें टूट गई हैं, बम्पर ख़राब हो गया है। बम्पर की कंडीशन बहुत ख़राब है। डिग्गी की कंडीशन भी बहुत ख़राब है। डिग्गी रिपेयर हो जाएगी, लेकिन दोनों लाइटें नहीं लगेंगी, बम्पर नया लगेगा। डेंटिंग करने से पहले अंदर की पूरी फिटिंग खोली जाएगी डिग्गी की। इस इस गाड़ी की चेचिस पे असर आया है, क्योंकि टक्कर बहुत ज़ोर से लगी है। अंदर से दिखाते हैं आपको कितना डैमेज हुआ है। चेचिस अंदर से मुड़ गई है। इसको चैन पुली की हेल्प से खींचा जाएगा। ये पूरा हिस्सा अंदर आ गया, इसको बाहर करना पड़ेगा। इस गाड़ी में दोनों क्वार्टर पैनल, डिग्गी और बम्पर 4 आइटम पेंट होंगे। वीडियो थोड़ी लंबी हो गई, इसलिए एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। ये पूरा हिस्सा हमें बाहर निकालना पड़ेगा। बम्पर रिपेयर हो जाएगा, लेकिन कस्टमर नया लगाना चाहते हैं, और वैसे भी हुंडई के बम्पर ज़्यादा महंगे मिलते नहीं हैं। स्कोडा वोल्क्सवैगन के बम्पर महंगे मिलते हैं और जल्दी मिलते भी नहीं हैं, ऑर्डर पे आते हैं।
है।